और दोस्तों अभी मौसम विभाग विज्ञान की ओर से बहुत ही बड़ी खबर देखने को मिल रही है, आपको जल्दी से जाननी चाहिए। और कुछ राज्यों में तो तबाही मचने वाली बारिश के नाम पर, और साथ ही में बारिश का मौसम खत्म हो चुका है सब जगह पर, लेकिन भारत के कुछ राज्य ऐसे हैं जहां पर भयंकर बारिश के साथ साथ बाढ़ भी देखने को मिल रही है। जैसा कि आपको पता होगा कि पिछले दिनों पटना में बहुत ही भयंकर बाढ़ आई थी और जहाँ पर काफ़ी लोगों को नुकसान देखने को मिला, जन और धन दोनों की हानि हुई। इसी तरह यहाँ पर बहुत ही भयानक, बहुत बड़ी मौसम विभाग विज्ञान ने बहुत ताज़ा खबर निकाली है और यहाँ पर हाई अलर्ट को जारी कर दिया गया है। इन 8 राज्यों में आप देखेंगे तो यहाँ पर बहुत ही भयंकर खबर आपके सामने देखने को मिल रही है। तो यहाँ पर आप पढ़ सकते हैं कि झारखंड की बात करें, आज कल छाए रहेंगे बादल और 29 अक्टूबर से मौसम साफ होने के बारे में बताया जा रहा है। और यहाँ पर तेज बारिश की संभावना अगले 24 घंटों में देखने को मिल सकती है। रात 12 बजे के बाद यहाँ पर बारिश हुई और मौसम विभाग विज्ञान ने 0.4 में भी बारिश दर्ज की है। और आपको जानकारी के लिए आपको बताना चाहते हैं कि यहाँ पर मौसम विभाग विज्ञान के निदेशक डॉक्टर SD कोटाल ने बताया कि वह असम व उसके आसपास के इलाकों में बारिश तेज बढ़ने की संभावना को जताया जा रहा है। पिछले 24 घंटों में कहां पर कितनी बारिश हुई, सबसे पहले आपको ये बताते हैं। अब चांडिल की बात करें, तेनूघाट यहाँ पर 20 में भी बारिश हुई है। और साथ में आपको स्क्रीन पर कई सारे सिटी के नाम दिखाई दे रहे हैं, यहाँ पर बारिश हुई है। और रांची की बात करें तो 21.2, और यहाँ पर सारे न्यूज आपको कंप्लीट दिखाई दे रही है। तो आने वाले 24 घंटे में आपको थोड़ा सा सावधान रहना है, क्योंकि तेज बारिश यहाँ पर हो सकती है, खासकर महाराष्ट्र, कर्नाटक के बेंगलोर में, और भी कई सारी जगह हैं जो आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। मैं मिलता हूँ नए वीडियो में। धन्यवाद, आपका दिन शुभ हो।